अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। तो अब हम वापस आए हैं एक दूसरी बिल्ड के साथ, और ये सिर्फ एक पर्टिकुलर बिल्ड है जो 50,000 की बिल्ड होगी हमारी। और वापस हम हुसैन भाई के पास आए हैं, लियो कंप्यूटर्स, जो नास प्लाजा पे हैं। लेकिन इस सब से मतलब आपको पूरी डिटेल देने से पहले एक हमारे पास आपके लिए सरप्राइज़ है। या मेरा प्रोग्राम था कि बड़ी शशके वाली सरप्राइज़ न्यूज़ दूँ आपको, लेकिन अब बात ऐसी है कि उसका टाइम नहीं है, तो मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ। एक माउस, दो माउस है हमारे पास, दो हमारे पास माउस पैड्स हैं ये, और दो हमारे पास हैं हेडफोन्स। तो आपको करना क्या है, आपने सिंपली सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन आइकन पे क्लिक करना, और इंशाल्लाह क्योंकि वीडियो 20 दिसंबर को रिलीज़ हो जाएगी, तो आपने 1 जनवरी 2020 तक वेट करना है। जो उस दिन मैं वीडियो डालूंगा उसके अंदर विनर्स की अनाउंसमेंट होगी। तो आपने क्या करना है, आपने सिर्फ सब्सक्राइब पे क्लिक करना है, नोटिफिकेशन को ऑन करना है, और हाँ, कमेंट करना ना भूलिएगा, क्योंकि जो विनर चूज़ होगा वो ऑफकोर्स कमेंट से चूज़ होगा, और रैंडम कमेंट पे कर। तो या रेडी है ना आप लोग? क्योंकि भाई देखो, वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, तो मैं जितना कर सकता था आप लोगों के लिए मैं कर रहा हूँ। सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर। वापस चलते हैं। ओके, तो अस्सलामुअलैकुम हुसैन भाई, कैसी तबीयत है आपकी? कैसा रिस्पॉन्स रहा लास्ट वीडियो के बाद? हाँ, काफ़ी पॉजिटिव रिस्पांस है। मतलब कि लोग ने वीडियो लाइक भी करी है, ठीक है, समझ भी आया लोगों को काफ़ी कि हम क्या बताना चाह रहे हैं। सही। और काफ़ी कॉन्टैक्ट्स भी आए लोगों के, मतलब कि हमें भी बिल्ड बना दे, हमें भी बिल्ड बना दे, तो पॉजिटिव रिस्पांस है। पॉजिटिव आया। अच्छा हुसैन भाई, आज की बिल्ड थोड़ी एक्सप्लेन करें कि कैसी बिल्ड है और क्यों, कौन सा कॉम्पोनेंट क्यों यूज़ हो रहा है। देखिए, आज की बिल्ड जो है एक नॉर्मल हम 50 के टारगेट हमने रखा हुआ है, जैसे कि जो तुमने- मिनिमम हाँ, हर किसी की होती है। 50 के बिल्ड के अंदर हम चाह रहे कि हम बेस्ट बैंग फॉर द बक्स बिल्ड बनाए, कि आपको मैक्सिमम परफॉर्मेंस मिले इस पैसों में। तो उसके लिए हमने कुछ कंपोनेंट्स जो है वो चूज़ किए हैं, ठीक है। अब मैं आपको इंडिविजुअल एक एक कंपोनेंट जो है लाइन से दिखाते भी जाऊंगा और बताते भी जाऊंगा कि हमने क्यों चूज़ किया। सही। चलो हुसैन भाई, पहली चीज़ आ गई हमारे पास, ये क्या चीज़ है और क्यों? ये पहली चीज़ है मदरबोर्ड, ठीक है। ये है बेसिक मदरबोर्ड H61 MSI का हमने वेंडर यूज किया इसमें, ठीक है। और ये बिल्कुल बेसिक मदरबोर्ड है, मतलब इसमें 2 रैम्स की स्लॉट है। आपकी जो साटा की रिक्वायरमेंट्स होती है, 4 साटा पोर्ट्स है, सही है। और इसके अंदर कोई एक्स्ट्रा फीचर या ओवरक्लॉकिंग ये सब चीज़ें नहीं है। नहीं है। इसका रीज़न ये है कि जब आप मोर देन बेसिक पे जाते हो तो आपका बजट स्ट्रेच आउट हो जाता है, ठीक है, क्योंकि आपको बजट को एक्सीड करना पड़ जाता है। वो फीचर आप यूटिलाइज़ करो ना करो तो बेकार है, आप उस चीज़ पे एक्स्ट्रा पैसे स्पेंड ना करो। तो इसीलिए मैंने पहले कहा हम बैंक फॉर द बक्स बिल्ड बना रहे हैं, सही। तो इसलिए हम मदरबोर्ड जो है बिल्कुल बेसिक यूज़ करें, जिसमें प्रोसेसर लग जाएगा, रैम्स लग जाएंगी, ग्राफिक कार्ड लग जाएगा, आपकी सेटा की हार्ड ड्राइव लग जाएंगी। सही है। ओके हुसैन भाई, नेक्स्ट कंपोनेंट क्या है हमारे पास अब? नेक्स्ट कंपोनेंट है ये हमारा प्रोसेसर, कोर i7 3770 सही। 3770। इसका बेस क्लॉक 3.4 गीगाहर्ट्ज़ है और टर्बो बूस्ट 3.9 गीगाहर्ट्ज़ है। ये 4 कोर और 8 थ्रेड्स पे है, तो आपको ये ग्राफिक कार्ड को यूटिलाइज़ करेगा वो मैक्सिमम यूटिलाइज़ करेगा। मतलब जो भी आप अगर ग्राफिक कार्ड्स पे पेयर करते हैं तो बॉटल नेकिंग का रिस्क ख़त्म हो जाता है। सही। उसके बाद आती है सिस्टम मेमोरी, ठीक है। ये 4 GB के 2 मॉड्यूल्स हम यूज़ करेंगे इसमें। 60 आपकी 8 GB मेमोरी हो जाएगी और 1600 मेगाहर्ट्ज़ की मेमोरी होगी। सही है। 2 हमने मेमोरी इसलिए यूज़ करी है ताकि ड्यूल चैनल को हम ऑप्टिमाइज़ कर सकें, क्योंकि नॉर्मली हर मदरबोर्ड डुअल चैनल पे ऑप्टिमाइज़ होता है। तो आप जब 2 चैनल्स मेमोरी के भरते हैं तो आपका डुअल चैनल स्टार्ट हो जाएगा। तो बाद में जब रैम अपग्रेड करनी हो तो इसमें फिर आपको यह है कि 8 GB के मॉड्यूल्स बाद में परचेज़ करने के लिए परचेज़ करके आप अपग्रेड कर सकते हो। लेकिन नॉर्मली एक जो गेमिंग की रिक्वायरमेंट है वो 8 GB मेमोरी में पूरी हो जाती है आपकी। सही है। नेक्स्ट हम लोग स्टोरेज ड्राइव यूज़ करेंगे, ठीक है। सबसे पहले SSD आ जाएगा, ये हमारा बूट ड्राइव होगा, ठीक है। इसके अंदर हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम, ड्राइवर्स और बेसिक सॉफ्टवेयर्स वगैरह आ जाएंगे, ठीक है। ये 128 GB की सैंड डिस्क की SATA 6 GB पर सेकेंड की हम SSD यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और इसके अंदर आपके विंडोज़ वगैरह ये सारी चीज़ें इंस्टॉल होने के बाद थोड़ा बहुत स्पेस बच जाता है, लाइक 60-70 GB। तो आपको ये का गेम जो आप रेगुलर यूज़ करते हो तो वो भी आप डाल सकते हो ताकि वो लोडिंग और ये सब चीज़ें जल्दी हो जाए। सही। और HDD सेकेंड हम 500 GB की HDD यूज़ कर रहे हैं। ये Seagate की है, ये भी SATA 6 GB पर सेकेंड है और ये 7200 RPM है।
अच्छा है, मतलब दोनों एक कॉम्बो अच्छा हो जाएगा। हाँ, मतलब आपके पास बूट ड्राइव जो है ये विंडोज़ के लिए फास्ट बूट ड्राइव आ गई, सही। और ये मैकेनिकल ड्राइव आ गई जिस पे आप अपना सारा डेटा XYZ जो है, जो आपको स्टोर करना है, गेम्स सही। और मूवीज, सारी चीज़ें आप स्टोर कर सकते ओके हुसैन भाई, सो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ गेमिंग ये है। हैं। ग्राफिक कार्ड ऑब्वियसली। सही। अब इसमें हम यूज़ करेंगे AMD का, अगेन AMD RX 580 8GB। लोग काफ़ी पूछते हैं कि AMD का ग्राफिक कार्ड क्यों यूज़ कर रहे हो। ये जितने प्राइस पे आपको जो परफॉर्मेंस दे रहा है ना, आप इस प्रोडक्ट को, इस कंपोनेंट को डिनाई नहीं कर सकते। क्यों? ये आपको तकरीबन 23 से 24 हज़ार रुपये में पड़ जाता है। 8GB मेमोरी, 256 बिट, और तकरीबन परफॉर्मेंस इसकी 1066 GB से इक्वलेंट आप कह सकते हो। कुछ गेम्स में नीचे है, कुछ गेम्स में ऊपर है। प्लस आपको 2 GB एक्स्ट्रा VRAM मिल जाती है। अच्छा। और वो ग्राफिक कार्ड NVIDIA का तकरीबन आपका 28-29,000 पे चला जाता है। तो प्राइस के हिसाब से आपकी ऑब्वियस चॉइस इस टाइम पे यूज ग्राफिक कार्ड में AMD ही बनेगी। वरना वो तकरीबन 5,000 रुपये ऊपर चला जाएगा आपका, 50,000 वो 55 हो जाएगा अगर आप 1060 पे जाते हैं। हाँ बिल्कुल, जाहिर सी बात है, वो आपका बजट को स्ट्रेच कर देता है। और आपने जब परफॉर्मेंस की बात हो रही है तो आप चाह रहे हो कि यार मिनिमम पैसों में हम मैक्सिमम परफॉर्मेंस ले, तो आपको AMD ऑब्वियस चॉइस है। हम कुछ नहीं कर सकते, मार्केट प्राइसेस जिस हिसाब से चल रही हैं उस हिसाब से हम आगे सेल करते हैं, हम आगे रिकमेंड करते हैं। तो ऑब्वियसली AMD, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है इसमें। सन भाई, अगर ये ना हो तो पावर ही ना हो, चले ही ना कुछ। हाँ, ये आपके कंप्यूटर में देखें सबसे ज़्यादा लेस इंपॉर्टेंस दी जाती है पावर सप्लाई को, कि यार लगा लो कोई भी चल जाएगा, कंप्यूटर ही चलाना है। लेकिन ये आपका सबसे ज़रूरी कंपोनेंट है। क्यों? ये पूरे कंप्यूटर को पावर सप्लाई कर रहा है, ठीक है। अब इसके अंदर अगर कुछ फॉल्ट होगा या ये वीक होगी तो ये आपके किसी पार्ट को बर्न कर सकती है, खुद ख़राब हो सकती है, शॉर्ट सर्किट हो सकता है, लोड नहीं उठा सकती। तो ये आप कोशिश करें कि अच्छा ब्रांड पे जाएं, जैसे कूलर मास्टर है, थर्मल टेक है, कोर्सैर है, सिल्वर स्टोन है, ये अच्छे नोन ब्रांड्स हैं। इस पे जाएँ, 80+ पावर सप्लाई यूज़ करें। यहाँ पर हम इस वक्त 500 वाट की पावर सप्लाई यूज़ कर रहे हैं, जो कि इस GPU को पावर करने के लिए इनफ है। अच्छा। तो इस टाइप के बिल्ड पे आप कोशिश करें एटलीस्ट 500 वाट पे जाएं। बाकी आपका GPU रिकमेंडेशन हर वेबसाइट पे होता है, हमारे पास आते हैं, हम गाइड भी कर देते हैं कि कौन सी पावर सप्लाई लगानी चाहिए। लेकिन पावर सप्लाई कोशिश करें सबसे अच्छा ब्रांड जो आपको मिल रहा हो वो। चले हुसैन भाई, ये तो कंपोनेंट्स आ गए सारे, अब इनको एक PC में जल्दी से कंबाइन करके दिखा दें, और फिर बेंचमार्क भी अगर टेस्ट हो जाए तो मज़ा आ जाए। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track. No, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment, I've been in the zone and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping real, I've been doing what I feel, I've been out here trying to kill every beat, I know I will, everything I'm working on, every night another song, they've been quiet all alone, they gon' notice when I'm gone. I come from a town where most of the people are so close-minded, they going to school and they working a job but they don't even like it. I won't be put in a box, nobody telling me what I should rock, nobody telling me what I should drop, cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till 4 in the morning, they snoring, I'm pouring my soul into every story, I'm writing, producing, I mix it, I master, I'm building my craft and I'm not looking back. I've been going doing things I wanna do when I want to. Everybody wanna get away but they not do, everybody wanna copy you but they not you, everybody wanna be cool but they not new. Whoa, look how I go, gon' be a dentist, I still got the flow, never gon' lose cause I'm still doing both, never gon' lose cause I've been on the road. Come to your state and I'm killing the show, know that I'm young and I still gotta grow, know that I'm working the most, know I'm never gon' choke and I'm looking back down on the people below. I've been keeping real, I've been doing what I feel, I've been out here trying to kill every beat, I know I will, everything I'm working on, every night another song, they've been quiet all along, they gon' notice when I'm gone.
हुसैन भाई बिल्ड रेडी हो गई हमारी? जी बिल्कुल बिल रेडी हो गई हमारी, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। और GPU वगैरह हर चीज़ हमने प्रॉपर्ली लगा दी है। इसमें एक चीज़ हमने ऐड किया है, एक अच्छा सा हमने डिसेंट सा कूलर लगाया है। तो कोशिश करें कि आप जब i7 का Core i7 का प्रोसेसर लगाएं उस पर अच्छा कूलर ज़रूरी है। क्यों, आप 12 घंटे अगर गेमिंग कर रहे हैं तो प्रॉपर कूलिंग ज़रूरी होती है। सही। चले तो इसका बेंचमार्क टेस्ट कर लेते हैं आप। Nobody do it better. All my brothers tryna get some cheddar. We all wanna cut. We gone soon as we save them. That's part of the plan. By my side, I'ma keep my brothers. Live or die, man, we need each other. सो आपने बेंचमार्क देख लिया अपना। ये पीसी आपको इतने ग्राफिक्स देता है इस गेम के। और हुसैन भाई कोई कमेंट्स करेंगे आप इस बारे में? हाँ देखिए, ये 50K की बिल्ड बनाई है, ठीक है। प्राइसेस जो ऐसे होती है कि प्राइसेस फ्लक्चुएट होती है। आपको ये बिल्ड यहाँ पर 50,000 की मिल रही है, हो सकता है कहीं पे 49,000 मिले, कहीं पे 51,000 मिले। ये एक रफ़ आइडिया दिया है आपको कि आपको इतने पैसों के अंदर ये कंपोनेंट्स लाजमी मिल जाएंगे। 200, 500, 1000 ऊपर नीचे हर शॉप पे आपको प्राइस का फ्लक्चुएशन मिलेगा लाजमी, ये होता है। और देख लीजिएगा, आपको हमारे हिसाब से ये बेस्ट बैंग फॉर द बक्स बिल्ड है। और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जब हम वीडियो करेंगे इंशाल्लाह, तो फिर हम Core i5 के प्रोसेसर और Core i7 के प्रोसेसर्स पे भी बेंचमार्क करेंगे कि क्या डिफरेंस आ जाता है, कि आप जब i5 पे जाते हैं और i7 पे जाते हैं तो क्या डिफरेंस आ जाता है। तो वो फिर अगली वीडियो पे इंशाल्लाह करते हैं इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो होगी वो काफ़ी बड़ा, मतलब अच्छा पीसी होगा, लाख से ऊपर वाला इंशाल्लाह, होपफुली इंशाल्लाह। तो तब तक आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दें ताकि नेक्स्ट जो वीडियो आए आपको उसका पता चल जाए। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू हुसैन भाई। थैंक यू सर, थैंक यू। 4 hitters, 4 winners. Try to tell them you don't wanna go to war with us. We beat them.